राम किसान भाइयों, आज ये ट्राली पंचर हो गई खाद की भरी हुई। तो हमारे गांव के भोजराम मिस्त्री हैं जो यहाँ पर आके पंचर निकालते हैं। और ये भोजराम जी यहाँ से गांव है उनका फुलका, हमारा गांव फुलका है। तो फुलका के आसपास जो भी गांव आते हैं जैसे ताजिया हो गया, अलीमुंद हो गया, चादेवाड़ हो गया और कंवरपुरा हो गया, कसुम्बी हो गया, शेरपुरा हो गया और कोटली वगैरह, वहाँ पे किसी भाई का खेत में जो भी ट्राली ट्रैक्टर पंचर हो जाते हैं ना, वो ये खेत में निकाल के आते हैं। और ये इनका नंबर है, आप नोट कर लेना। ये देखो 70 829 36 981। और ये देखो अभी निकाल रहे हैं पंचर। ये हवा की है। हाँ जी भोजराम जी, पहुंच जाओगे यहाँ पे 4-5 गांवों में? हैं? पहुंच जाओ। पान के एक तारो थोड़ी बजाना हो। अच्छा, ये अपन पेंचर निकालना है। एक तारा बजाएंगे तो कोई मैं पेंचर काट दियो। सारा किसान भाई संपर्क करियो भाई, ठीक है। A to Z सुविधा इनके पास। चलो बाकी मैं नंबर लिख दूंगा ऊपर, आप संपर्क कर लेना। जय श्री राम।